अगर आप चिकन ब्रेस्ट पर डीप कट्स लगाकर सीधा पैन पर डाल दे, साथ में दही, मसाले, लेमन जूस डालकर अच्छी तरह से मिला ले और ढक कर धीमी आंच पर पकने दे। अब एक बाउल में चिकन निकाल कर उस पर बचे हुए जूसेस डाले और अच्छी तरह से श्रेड कर ले। अब ब्लेंडिंग जार में बॉइल्ड एग, गार्लिक, चीज क्यूब, सॉल्ट एंड पेपर और मिल्क डालकर हेल्दी सॉस प्रिपेयर करें और श्रेडेड चिकन में डालकर मिला ले। अब ब्लेंडिंग जार में एग, मिल्क, फ्लोर, सॉल्ट डालकर इस कंसिस्टेंसी का बैटर प्रिपेयर कर ले। बैटर को पैन पर डालकर दोनों तरफ से सेक कर एक सॉफ्ट सी शीट प्रिपेयर कर ले। अब शीट पर चिकन मिक्स को स्प्रेड कर ऊपर से मोज़रेला चीज डाले और इस तरीके से अच्छी तरह से फोल्ड कर ले और सीधा एयर फ्रायर में रखकर ऊपर से सॉस, मोज़रेला चीज डालकर एयर फ्रायर कर ले। एयर फ्रायर से निकाल कर सॉस, चिली गार्लिक ऑयल डाले। तैयार है आपका चीजी, मेल्टी, फुल ऑफ प्रोटीन चिकन क्रेप्स।